अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज बनाएंगे पोटैटो स्पाइरल्स, वेरी क्विक एंड इजी रेसिपी। फर्स्ट हमने मैदा ऐड किया, देन जो है वो लाल मिर्च ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, काली मिर्चें ऐड करेंगे और कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद जो है वो आपने पानी ऐड करना है। पानी का ख्याल रखिएगा ज़्यादा नहीं हो। उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। कोई सा भी सॉस आप ऐड कर सकते हैं इसमें। देन पोटैटो के ऐसे स्लाइसेस करने हैं और उसके बाद अच्छी सी जो है वो इसकी कोटिंग करनी है। कोटिंग करने के बाद आपने डीप फ्राई करना है। दिस रेसिपी सो गुड, प्लीज़ ट्राई, फॉलो माई पेज। बाय बाय।